આજના દેખા દેખીના યુગમાં જ્યાં લોકો લેણું કરીને લગ્ન પ્રસંગમાં લાખો રૂપિયાનો ખર્ચ કરી નાખતા હોય છે ત્યારે આ મોંઘવારીના સમયમાં જ્યાં એક ગરીબ બાપ કે જેના માટે દીકરીના લગ્ન કરવા એ ઘણો મોટો ખર્ચ અને આર્થિક સંઘર્ષ કહેવાય છે ત્યારે ફયાઝ બાબા રિફાઈ અને એમનું ગ્રુપ બઝમી ગુલિસ્તાન રિફાઈ દ્વારા અઢારમો ઇજતેમાય નિકાહનું આયોજન કરી સમાજને પંદર દીકરીના નિકાહ કરાવી માનવતા મહેકાવવામાં આવી હતી આજના કપરા સમયમાં એક દીકરીના પિતા બોજા હેઠળ દબાયેલા હોય છે જ્યારે દીકરીની ઉંમર લગ્ન લાયક બને ત્યારે દીકરીના પિતા મોંઘવારી અને આર્થિક સંઘળામણના કારણે લગ્ન માં કર્યાવર એટલે કે દહેજ માટે સંકોચ અનુભવતા હોય છે ત્યારે સુરત શહેરમાં કેટલીક સામાજિક સંસ્થાઓ છે કે જે સમૂહ લગ્ન થકી આવા પિતાનો લગ્નનો ભાર હળવો કરી રહી છે

पीरे तरीकत फयाज बाबरी रिफाई सहित अनेक सैयद सादात खास उपस्थित रही दरिकदिकियोना आवणार भविष्य माटे दुआओं करी हती। आज बजमे गुलिस्तान रिफाई की जानिब से 18वा सालाना इस्तेमाई निकाह यहां पर पालिया ग्राउंड गुलशन पार्क के पास मुकरर किया गया आज टोटल 15 लड़कियों के इस्तेमाई निकाह हो रहे हैं और इन 18 सालों में टोटल 463 यानी चार सौ तैंसठ बच्चियों के इजमाई निकाह के जरिए यहाँ पर शादियां कराई जा चुकी है संस्था की जानिब से पूरा साल तीन सौ पैंसठ दिन लंगर रिफाई के मातेहत टिफिन सर्विस चलाई जाती है उसके अलावा लंगर में अलग अलग ग्यारह तरह की सर्विसेज है रमजान में राशन की तकसीम की जाती है स्कूल बैग्स हो और संस्था की जानब से अभी फिलहाल इसी साल से ट्यूशन क्लासेस भी शुरू किए जा रहे हैं इंग्लिश मीडियम में जिसमें 50 परसेंट ऑफ पर बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन दिया जाएगा समूह निका में आने वाले प्रोग्राम इन दिसंबर में उन्नीसवा इज्तमाई निकाह होगा जिसमें गरीब यतीम बच्चियों की शादियां कराई जाएगी और ये काम इसी तरह मुसलसल जारी है और जारी रहेगा इनशा बहुत लोग जुड़े हैं बहुत लोगों की दुआएं हैं बहुत लोगों की मेहनत है यह आयोजन जो किया जाता है इज्तमा निकाह या समूह लगन जो हम कहते हैं ये किसी एक शख्स की कोशिश से नहीं होता बल्कि बहुत हजारों लोग यहाँ पर ताउन करते हैं और साथ ही जो हमारे वॉलेंटियर हैं दिन रात मेहनत करके इस प्रोग्राम को कामयाब हैं। मैसेज यही देंगे कि हाल फिलहाल में हमें जितना हो सके सादगी से चलना है सादगी से शादी करनी है और जो कुरिवाज हमारे मुसलमानों में राइज हो चुके हैं उसे ख़त्म करना है और ज्यादा से ज़्यादा पैगाम यही रहेगा और मैं खुसूसी दावत दूंगा उन अमीर हजरात को भी कि आप आए अपने बच्चों की शादियाँ निकाह में करें और एक ट्रेडमार्क शुरू करें ताकि

અને સારી એવું સુવિધા છે અહીંયાનો સ્ટાફ પણ બહુ સરસ છે જે આપણને સારી રીતેના પાણીની થી અને ખાવા પીવાની સુવિધા કરી આપે છે અને દુલ્હનને કઈ પણ પ્રકારની કોઈ તકલીફ નથી અને હવે અમે વધારે એવું પ્રે કરી છીએ કે છે ને આ હજરત પીર જે પીર સાહેબ છે એ આગળ પણ આવી રીતના દર સાલ લગા કરાવી શકે જે યતીમ છે જેના મા બાપ નથી એ આગળ એને દીકરીઓને જે લગ્ન કરવા હોય તો એને સપોર્ટ મળી શકે अने ये भी दुआ थे नानपुरे से आई हूँ फयास के हर साल इस्तेमाल थे मैंने ट्राई किया पहले मेरा नहीं लगा लेकिन मेरा नसीब अच्छा था की इनकी दुआ मुझे मिलनी थी तो मेरा निकाह यहाँ पे हुआ और मैं आज बहुत खुश हूँ और मैं चाहती मेरे जैसी और भी लड़कियाँ हो जिनको फयास बाबा के वहाँ पे निकाह हो और उनको दुआ ने सब नसीब हो सब चीज का है किसी भी चीज में ऐसा नहीं है की जो यूँ लगे की यहाँ पे हम गलत है सब सही है पानी से लेके खाने से लेके हर चीज का बराबर ख्याल रखा गया है किसी भी चीज की कोई तकलीफ ना पड़े ऐसे ये दूंगी मेरे जैसे जितनी भी गरीब लड़कियां हैं जो दिल से चाहती कि उनको दुआ ने सब मिले तो वो बाबा के वहीं आवे फॉर्म भरे और नीके का हिस्सा ले मैं तो बस इतना ही दुआ दूंगी की मेरे जैसे और भी लड़की अल्लाह उनके नसीब यही खोले फैयास बाबा के वहां पे सामान्य रीते लग्न में विविध खर्चाओं अमुक कुरिवाजों लीधे करता है कि जेना पाचड़ લાખો રૂપિયા જવાની આશંકા રહેતી હોય છે ત્યારે આજના સમયમાં એકતા અને પરસ્પર પ્રેમના નિકાહનું વિશેષ આયોજન મોંઘવારીના સમયમાં કરાતા સમગ્ર દેશવાસીઓમાં માનવતા અને પ્રેમનો સંદેશો પહોંચ્યો હતો ત્યારે ફયાઝ બાબા રિફાઈ અને બઝમે ગુલિસ્તાન રિફાઈ સંસ્થા જેવું આયોજન અન્ય સમાજ પણ અપનાવે તે આજના સમયની માંગ છે

हमारे पीर सैद फैजुद्दीन जमालुद्दीन रिफाई अल कादरी अठारह साल से इज्तिमाही निका करते आ रहे हैं और गरीब यतीम लड़कियों का वो इज्तिमाही निका करते हैं हम तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने जो काम शुरू किया है हमारे पीर मुर्शिद सैद फयाजुद्दीन सैद जमालुद्दीन अल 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 हमदानी कादरी उनके लिए हम तहे दिल से दुआ करते हैं उनका शुक्रिया अदा करते हैं जैसा वो सिलसिला उन्होंने जारी किया है हम तमाम वॉल्टियर उनके लिए दुआ करते हैं है। कयामत तक उनका नाम रोशन रहे और हम तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते है वो गरीब यतीब लड़कियों को घर बकरी की सब चीजा देते हैं उनको वहाँ जाकर उनके ससुराल में किसी भी चीज की तकलीफ ना हो तो सर सर सामान देते हैं और हमारे पीर मुर्शीद ने यतीम गरीब लड़कियों के लिए इस्तेमाल निकाल तो शुरू किया है और उसके आगे भी उन्होंने बहुत कुछ काम नेक काम किए हैं जो गरीब विधवाओं को पैसा देते हैं उनको मदद मदद करते हैं और जो गरीब होते हैं उनको टिफिन की भी सुविधा की है उन्होंने वो खुद टिफिन सर्विस करवाते हैं उन बुजुर्गो तक खाना पहुँचाते हैं और हमारे पीर ने एक और काम ये भी नहीं किया है जो गरीब यतीम बच्चे ट्यूशन नहीं जा सकते उनके लिए ट्यूशन का भी इंतजाम किया है जहाँ फीस में उनको तालीम दी जाएगी और हमारे पीर का शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह उनको और नवाजे और उनको और तरक्की दे हमारे जैसे पीर है अल्लाह उन्हें हमेशा हमारे सर पर सलामत रखे कैमरामैन अलमाज खान तोशिब शेख साथ एजाज शेख गुजरात न्यूज सूरत